हेलो गाइस, मैं आप सबसे उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ आपके वॉशिंग मशीन की मोटर किस तरह से वाइंडिंग की जाती है और इसका क्या यूज़ होता है और किस प्रकार बनती है ये। आपको सभी से पहले आपको लेना पड़ेगा 29 और 30 एल्युमिनियम का तार। स्पिन मोटर बांधने जा रहे हैं हम 6 सूत में, जिसमें आप कोयलों के सेट बना लेंगे। 4 पीस का एक सेट होगा मेन के लिए, 4 पीस का एक सेट होगा स्टार्टिंग के लिए, जिसमें हमने 29 नंबर से टन डाले हैं 130 और 30 नंबर से टन डाले हैं 130 स्टार्टिंग के लिए। तो आइए हम सभी को, आप सभी भाइयों को दिखाते हैं कि किस प्रकार मोटर बांधते हैं। चलिए जानते हैं कैसे बनते हैं मोटर। खड़े में देख रहे हो। रोड भाई आने वाली जाएगी आज इसकी भी है, ये लेगी भी, ये लेगी दबाने के।
भाई अपना पंखा ले गए थे कैसा लगा ले हमारा भी ले ले और